ब्लॉगिंग चैनल आप सबका स्वागत है। तो गाइस आप देख सकते हैं आज निकल रहा है हमारे नवरात्रों का झल्लूस। मैं आपको दिखाता हूँ आ चुके हम झल्लूस के साइड। Everybody, this is the DJ Kafil. तो चलिए शुरू करते हैं। हमारी माँ काली आगे साइड देख सकते हैं। अभी देखिए मैं काली भैया और दिखाता हूँ मैं आपको पूरे झल्लूस। ये देखिए आगे एक बहुत बढ़िया काली और है। ये रे भाई देखते हैं।
खाटू श्याम जी। काली और बाकी है बहुत स्पेशल स्पेशल काली, तो गाइस प्लीज पूरे जल्द को जरूर देखना। स्पेशल माई स्पेशल माई की पीछे तो हवा हो रही है। अब चलते हैं जल्लूस में, घूमते हैं थोड़ा बहुत। आपको मैं पूरा जल्लूस दिखा चुका हूँ। प्लीज तो गाइस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अब चलते हैं आगे की ओर।
सभी लोग देख सकते हैं पूरा जल्लोस। आपको खूब सारी कालियाँ दिखाई मैंने, बहुत भोलेनाथ जी का तांडव दिखाया। तो गाइस यहीं पे अब ख़त्म होता है हमारा जल्लोस। तो मैं भी चलता हूँ अब अपने घर के साइड। आप आखिरी बात देख सकते हैं राम दरबार। तो गाइस ब्लॉग को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आप देख सकते हैं काली माई हमारी। गाइस अब मिलते हैं अगले ब्लॉग में। और वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, पूरी वीडियो जरूर देखना। बहुत अच्छे अच्छे सीन है, बहुत अच्छे से महादेव के तांडव है और पूरी बहुत सारी काली माई हैं। तो गाइस बाय बाय, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय गाइस। और जल्लोस भी हो चुका है ख़त्म, मैं भी जाता हूँ घर। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, बाय बाय।